अरे बाप रे बाप, ये अंगूर कितने बड़े हैं, इसे खाने में तो मजा आएगा। अरे ये मैडम तो इस अंगूर को खा रही है। अरे अंगूर गिर गया। अरे वाह, ये अंगूर नीचे गिर गया। अभी इसे पकड़ने जाता हूँ। अरे यार, ये अंगूर तो टेबल के नीचे गिर गया। अब तो नीचे जाना पड़ेगा। अरे बाप रे बाप, अरे ये मैडम तो इस अंगूर को उठा रही है। अभी इस अंगूर को पकड़ लेता हूँ। अभी ये अंगूर अच्छे से धो लेती हूँ, फिर इसे खाती हूँ। अरे नहीं, मैं तो बेसिन में गिर गया।